क्या आप जानते हैं हाल ही में वर्ल्ड कप के फाइनल में हुए ड्रोन शो में 1200 ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया था। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये ड्रोन शो काम कैसे करता है? क्या इन 1200 ड्रोन्स को उड़ाने के लिए 1200 अलग अलग लोग काम करते हैं? चलिए जानते हैं। वर्ल्ड कप 2023 में हुआ ये ड्रोन शो करीब 9 मिनट का था, मगर इसे तैयार करने में महीनों लगे थे। ये ड्रोन शो अपने आप पैटर्न नहीं बनाते, बल्कि इन्हें पहले कंप्यूटर सॉफ्टवेयर से बनाया जाता है। और ये हवा में एक दूसरे से इसलिए नहीं टकराते क्योंकि इन्हें पहले से कंप्यूटर में परफेक्ट जगह दी जाती है। एक बार जब पूरा ड्रोन शो कंप्यूटर में तैयार हो जाता है तो हर एक ड्रोन में जीपीएस और रेडियो सिग्नल लगाया जाता है और बाद में कोई इंसान नहीं बल्कि अकेला कंप्यूटर ही सभी ड्रोन्स को संभाल लेता है और उनको कंट्रोल करता है।